वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो भाइयों, आज हम आपके लिए नई टेबलेट लेके आए। इसका नाम है लिवोजेटियम, जो कि कैडिला कंपनी फार्मास्यूटिकल लिमिटेड मैन्युफैक्चरिंग करती है। इसके बारे में हम आज पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाइयों, हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जाके पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको इस तरह की वीडियो, अच्छे अच्छे वीडियो, मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन आपकी तरफ पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते। फर्स्ट ऑफ हम देखेंगे इसका ब्रांड नेम, इसे कहते हैं ब्रांड नेम। इसका नाम है लिवोजेटियम। इसकी हमें इन्फॉर्मेशन जानने वाली है। इसमें कौन कौन से कंटेंट रहते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे। मोन्टेलुका सोडियम एंड लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। ये 10 mg रहती है मोन्टेलुका सोडियम की पावर, और लिवोसिट्रिजिन की पावर रहती है 5 mg। इस वीडियो हम देखने वाले, इसी बारे में हम देखने वाले हैं। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी रहती है कैडिला फार्मास्यूटिकल। ये रहे हमारी हमारी इन्फॉर्मेशन। तो आप सकते ये एक स्ट्रिप में 10 गोलियां रहती है। आप यहाँ पे स्ट्रिप देख सकते हो। ये देख सकते हो आप स्ट्रिप लिवोजेटियम की। ये रहे हमारी स्ट्रिप। देख सकते हो यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा है, यहाँ पे कंटेंट लिखे है, पूरी इन्फॉर्मेशन लिखी है यहाँ पे। आप वार्निंग भी यहाँ पे देख सकते हो। नॉट फॉर वेटरनरी होती है। वेटरनरी मतलब जानवरों के लिए गोली नहीं, सिर्फ ह्यूमन के लिए गोली रहती है। यहाँ पे डोसेज भी दिखाई, एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, मतलब डॉक्टर की पूछते बिना ये गोली नहीं लेनी चाहिए। और हमारे हिसाब से इसका डोज रहेगा और बीडी में, एट बीडी मतलब बोथ टाइम, मतलब सुबह शाम दोनों टाइम में टेबलेट लेनी चाहिए। तो नेक्स्ट हम देखेंगे इस टेबलेट की यूज क्या रहते हैं, इस टेबलेट के किसके लिए यूज किया जाता है। क्योंकि हम देखने वाले लिवोसिट्रिजिन और मोन्टेलुका यूज क्या किसके लिए किया जाता है। तो इसका यूज किया जाता है स्नीजिंग, स्नीजिंग के लिए किया जाता है, कॉमन कोल्ड, एलर्जी, मतलब आपको सर्दी खांसी हो रहे है, नाक से पानी आ रहा है, इसके एलर्जी मतलब खुजली हो रही है, इसके लिए टैबलेट का यूज किया जाता है। कॉमनली इसका उपयोग कॉमन कोल्ड के लिए किया जाता है। सर्दी के लिए बहुत अच्छी दवा है। सुबह से हम 2 टाइम लीजिए, बहुत अच्छी दवा है। इससे आपकी सर्दी झट से गायब हो जाएगी। बाद में देखेंगे इसका डोज लेना चाहिए। आपको बता भी दें, हमने बताया कि डोज इसका बीडी में लेना चाहिए, मतलब सुबह शाम 2 टाइम लेनी चाहिए इसकी टैबलेट। बाद में हम देखेंगे इसकी हमने पहले देखी कैडिला फार्मास्यूटिकल के लिए इसकी टैबलेट लेती है, सारा कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। नेक्स्ट हम देखें इस टैबलेट के डोज के बारे में, सॉरी इस टैबलेट के एमआरपी के बारे में। तो ये टैबलेट 10 गोलियों में, एक स्ट्रिप में 10 गोलियां होती है। इन गोलियों की पूरे स्ट्रिप की प्राइस होती है 80 रुपीज पर स्ट्रिप, मतलब एक स्ट्रिप की 80, मतलब 1 टैबलेट की मतलब 80 डिवाइडेड बाय 10, मतलब एक टैबलेट की कीमत होती है 8 रुपए, मतलब 8 रुपए की एक टैबलेट रहती है। और इसके खाने के बाद कॉमन साइड इफेक्ट रहते हैं वगैरह, ड्राइनेस इन माउथ वगैरह, और स्लीपीनेस। मेन कॉमन पे इसका साइड इफेक्ट रहता है स्लीप। अगर आप ज्यादा दिन में ज्यादा टैबलेट ले रहे हो तो इसका कॉमन साइड इफेक्ट रहता है स्लीपीनेस। अगर आप ज्यादा मतलब 10 या 15 दिन कंटिन्यू टैबलेट ले रहे हो तब ये साइड इफेक्ट हो सकती है, या फिर एक दिन में ज्यादा डोज लिया हो तो तभी साइड इफेक्ट हो सकते हैं, वरना साइड इफेक्ट की ज्यादातर नहीं होते। तो सर्दी खांसी के लिए बहुत अच्छी दवा है फ्रेंड्स। तो आप इस कभी भी आपको जरूरत पड़े तो यही टैबलेट लेना सर्दी खांसी के लिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स। अभी तो आपको वीडियो अच्छा लगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपको अच्छी अच्छी वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। थैंक यू फ्रेंड्स। आज के लिए बस इतना ही।